ये सोनी का 6000 वाट का सिस्टम है। ये मेरे पास आया था बनाने के लिए। नो साउंड प्रॉब्लम था इसमें। नो साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया मैंने। ये देखो 6000 वाट है, सोनी का है ये। नो साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। इसमें प्रॉब्लम था, देखो ये आईसी का, ये जो ऑडियो आईसी है इसमें प्रॉब्लम था। ये ख़राब थी आईसी, ये पुरानी निकाली गई ये आईसी, दूसरी में भी डाले। और भी ऐसे नए फॉल्ट देखने के लिए सब्सक्राइब करो चैनल को। थैंक्स फॉर